शिवपुरी से विजित कुमार जैन। अभी जब सिद्धवरकूट से इंदौर की ओर बिहार हुआ, उस दौरान मुझे बहुत खांसी थी। तब रात में मैं ऐसे ही स्टॉल पर आया, भैया जी से निवेदन किया तो उन्होंने मुझे पंचगम नश्य दिया। तो जब मैंने रात में डाला तो उसी रात से ही मुझे लाभ होना शुरू हुआ और मैंने करीब 5 बार लगातार डाला इसको। वो जो मेरी करीब 1.5-2-2.5 साल पुरानी खांसी थी, बिल्कुल चली गई। अब मुझे बिल्कुल खांसी नहीं है। बहुत एक पंचगम नश्य ने काफ़ी मुझे राहत दी और एक तरीके पूरा इलाज ही कर दिया मेरी इतनी पुरानी खांसी का। धन्यवाद सर।